बम में फोड़ेंगे बड़ाम। वेलकम टू दीवा मंत्रा। दिस इज दिव्या, योर होस्ट फॉर दिस चैनल। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं आपसे मिलती हूँ एक छोटे से इंट्रो के बाद एज यूजुअल। Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly. तो स्वागत है आप लोगों का यूपी ब्लॉगर के चैनल में। आज मैं आप लोग से बहुत जरूरी बात करने वाली हूँ, क्योंकि हमारे जो सब्सक्राइबर हैं काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे हैं कि भाभी आप कोई वीडियो बनाएंगे, उन लोगों को जवाब दीजिए जो आपकी और घिया दीदी के यानी हमारी दीदी की मिमिक्री कर रहे हैं। तो इतने दिनों से हम इग्नोर करते आ रहे हैं, जाने दो यार, करने दो। हम इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन हमारे जो सब्सक्राइबर है ना वो इग्नोर नहीं कर रहे हैं। उन्हें गुस्सा आ रहा है, इधर आके मुझे कमेंट कर रहे हैं, भाभी आप जो है जवाब दीजिए जो मिमिक्री बना रहे हैं उनको। तो हमने सोचा आप लोग सच बोल रहे हो ना, मुझे आप लोगों को गाली देना है ना, मुझे आप लोगों को शब्द बोलना है, ऐसा कुछ बोलना है जिसकी वजह से आपको बुरा लगे। हाँ, आप लोग मेरा मजाक बना रहे हो, मैं गाँव की हूँ, गंवार हूँ, चलो यहाँ तक ठीक था। शक्ल नहीं है, सूरत नहीं है, बदसूरत है, देखो तो उल्टी आने लगती है। चलो यहाँ तक ठीक था। आपने मैं कोई वीडियो बनाया, कोई बात नहीं, मैं गांव की हूँ, गंवार हूँ, जैसी हूँ मैं वैसी ठीक हूँ। हमारे परिवार के लोग सब खुश रहते हैं हमसे। मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ और कहूँ तो मैं फैमिली से अलग हो जाऊँ, अच्छा रहेगा। बोलो, आप शहर में हो तो आप यहाँ का रीत रिवाज अपनाओगे, और मैं गांव की हूँ तो मैं अपना संस्कार नहीं भूलूंगी। आप लोगों के अंदर संस्कार नहीं है, लेकिन हम गांव के लोग हैं, हमारे अंदर संस्कार है। हम पल्लू करते हैं, हम अपने बड़ों का मान सम्मान करती हूँ, उनकी आज्ञा का पालन करती हूँ, मैं अपने बच्चों का देख रेख करती हूँ, मैं सुबह से लेकर शाम तक सारा काम करती हूँ, फिर मैं यूट्यूब पे आती हूँ आप लोगों के साथ जो भी कुछ किया रहता है वो शेयर करने के लिए। तो उसके ऊपर भी मिमिक्री बना रही हूँ, हद है यार। और मेरी दीदी की बात, घिया दीदी की बात लो, वो गांव की है ना, तो गांव की है तो बनाओगे तुम मिमिक्री। सोचो, गांव की है वो भी जॉइंट फैमिली में रहती है, वो गांव में रहती है, वो गांव में आती है, संस्कार के साथ रहती है। शहर में रहती है तो शहर के रीति रिवाज, और जब गांव आती है तो गांव के रीति रिवाज में रहती है, तो गंवार है। अगर वो अपने सास ससुर, माता पिता, भाई बहन या देवरानी जेठानी सबका आज्ञा का पालन करती है तो वो संस्कारी बहू नहीं है। वो आप लोगों को गंवार दिखती है, उनके ऊपर मिमिक्री बना रहे हो। वो इतना अच्छा मेकअप निकालती हैं, इतना अच्छा मेकअप सिखाती हैं आप लोगों को, तो उनकी मेकअप वीडियो पे आप मिमिक्री बना रहे हो। कहते हो अब यूट्यूबर ऐसा काम ही कर रहे हैं तो मिमिक्री तो बनाएंगे। अच्छा, मतलब मेकअप सिखाती हैं तो गलत बात है। तो एक काम कीजिए, आप ना उनकी तरह मिमिक्री छोड़ दीजिए, वो मिमिक्री नहीं करती, उनकी तरह ना मेकअप वीडियो बनाइए, फेकअप वीडियो बनाइए और पब्लिक के सामने पेश कीजिए, और हम भी आप लोग का वीडियो देखेंगे। देखें जरा, इतना अच्छा मेकअप करती हो, हम भी देखें भाई। मानिए हमको मेकअप नहीं आता, मैं तो गंवार हूँ, मैं तो बात ही छोड़ दो, मैं तो गंवार हूँ। जिन्हें आप गंवार बोलते हो ना, उनके सब्सक्राइबर देखे हो? 5.5 लाख सब सब्सक्राइबर हैं, गंवार है तो पब्लिक पसंद कर रही है। हम लोग भी आप लोग की तरह किसी भी यूट्यूबर का, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, उन सब की मजाक बनाए, पब्लिक के सामने पेश करें तो अच्छा रहेगा ना। आप कहती हो कि भाभी ने ऐसा किया तो मिमिक्री बना रही हो, मैं यहाँ लगाने वहाँ लगा। अच्छा एक बात बताइए, आप लोग लगाते कहाँ पे हो? भाभी के फेस पे कि अपने फेस के? अच्छा, आप ही जब वीडियो बनाते हैं, जब मैं भाभी जब मेकअप वीडियो निकालती है तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करती है ना, और जनता मुझे ध्यान से देखती है, जो हमारी सब्सक्राइबर है, तो हम वीडियो बनाते हैं तो पब्लिक मुझे ध्यान से देखती है कि अब भाभी इसके बाद अब का यूज कर रही है, थोड़ा बहुत मुझसे सीखती है, ना कि मेरे वीडियो के सामने बैठ के हाथ में चाय लेके, प्लेट में नाश्ता लेके, मजे लेके देखती है।
मेरा वीडियो मजे से नहीं देखती, ध्यान से देखती, ध्यान से कि इसके बाद भाभी क्या करने वाली हैं। और आप जब मेरी मिमिक्री बना रहे हो तो अपने फेस पे सारा प्रोडक्ट जो है लगाते हो, तो भाभी के फेस पे नहीं लगाते हो। भाभी का तो सिर्फ नाम यूज कर रहे हो, मुंह तो अपना बिगाड़ रहे हो। पब्लिक चाय हाथ में लेके और प्लेट में नाश्ता लेके चेयर पे बैठ के मोबाइल में सामने रख के मजे में आपका वीडियो देखती है कि देखें कितना मुंह बना के एक्टिंग करती है। कहते हो कि मजाक हम भाभी का उड़ा रहे हैं, मजाक मेरा नहीं यार, मजाक तो अपना उड़ा रहे हो। हमने अपनी सासू माँ का मजाक उड़ाया था, हमने लेकिन किसी बड़े यूट्यूबर का नहीं उड़ाया था, अपनी सासू माँ का मजाक उड़ाया था। वो वीडियो जरूर देखना, समझे? हाँ मजाक लगते हैं, मजाक तो आप हो, मिमिक्री आप कर रहे हो। मेरा तो सिर्फ नाम यूज कर रहे हो, मुझे सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन जलता आपको देख के हंस रही है, हमें देख के नहीं हंस रही है। आपकी वीडियो का इंतजार रहता है ना उन्हें। आप कहते हो कि हम मनोरंजन का साधन हूँ, मैं चंद्रा को डिप्रेशन में है तो मैं उसे रिफ्रेश कर रही हूँ, मेरा वीडियो देखते बहुत खुश हो जाते हैं। तो आपका वीडियो पे ऐसे ही खुश होते हैं। वाह यार वाह। अच्छा एक बात बताइए, जब आप टाइटल डालती हो तो क्या लिखती हो? हैश यूपी ब्लॉगर भाभी जी, हैश यूपी ब्लॉगर आप, नाम तो मेरा यूज करती हो, थंबनेल मेरा लगाती हो ना। लेकिन जब आपकी वीडियो के अंदर देखो तो जो सारा मेकअप है ना वो भाभी जी के फेस पे नहीं लगाती है, मेरे नाम की वजह से आपके जो सब्सक्राइबर व्यूज पाना चाहती हो, बस यही। और जो कहती हो कि यूट्यूबर हो के ऐसा काम करती है, तो मैं मिमिक्री बनाना तो बनता है। यूट्यूबर मैडम ऐसे काम नहीं करती, हम लोग तो सिर्फ अपने काम के ऊपर फोकस कर रहे हैं। और आप ये भी कहते हो मिसो मिसो मिसो, मिसो फ्री में नहीं देता, पैसे लगाने पड़ते हैं, ठीक है? और किसी यूट्यूबर का नाम मत लो। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप किसी भी यूट्यूबर का वीडियो देखो मत। आप इतनी पढ़ी लिखी हो, संस्कार करती हो, तो खुद का मिमिक्री बनाओ और वीडियो बना के डालो, पब्लिक के सामने पेश करो, तब देखो कितने व्यूज आते हैं। जब खुद का मिमिक्री बनाओगी, तुम तो मिमिक्री कर रही हो, तुम यूट्यूबर का उनका नाम यूज करते हो, उनका थंबनेल यूज करते हो, फोटो लगाते हो, तब तक तुम मिमिक्री कर रहे हो, तभी तो व्यूज आ रहे हैं। अगर व्यूज पाना चाहते हो ना खुद का करके दिखाओ, तब देखें आपको कितना व्यूज आते हैं। और जो लोग मुझे गमार कहते हैं, इस गमार का उन्हें इंतजार रहता है। अगर मैं एक दिन वीडियो ना डालूं ना तो आप लोग यही सोचोगे बैठ के कि आज जो है भाभी गमार जो है भाभी जी उसका वीडियो नहीं आया, 4 तो बज गए। तो एक बात बताओ, एक तरफ आप लोग मुझे इतना प्यार देते हो, मेरा इंतजार करते हो कि मेरा वीडियो आ जाए 4 बजे, और फिर जब मैं वीडियो डाल देती हूँ तो फटाक से आ जाते कि आ कमेंट करने के लिए आ जाते फटाक से। तो मैं आप लोग को समझूं क्या कि मेरा इंतजार करते भी हो, मुझे गमार बोलते भी हो? यार कैसे हो यार? तो चलो मुझे बोलो भला, बुरा बोलो, लेकिन हमारी जो दीदी है उन्हें मत बोलो, ठीक है? हमारी घिया दीदी को कुछ मत बोलो। अगर उनके बोलोगे तो खुद की बेइज्जती करवा रहे हो, अगर उनके ऊपर मिमिक्री बना रहे हो तो खुद की बेइज्जती करवा रहे हो, क्योंकि वो इतना अच्छा मेकअप करती हैं फिल्टर लगा के। अगर ऐसा मेकअप में जैसा मेरा घिया दीदी करती है आप करके दिखा दो तो मैं जान जाऊँ। कर पाओगी जैसे हमारी दीदी करती है मेकअप? कर पाओगी? चलो एक मेकअप वीडियो बना दो और पब्लिक के सामने स्पेस कर दो, मिमिक्री का वीडियो बंद कर दो। तो जो हमारे सपोर्ट में वीडियो बनाए हैं मिमिक्री का, उनके चैनल पे जाके घटिया कमेंट कर देना शुरू कर दिए। ऐसा क्यों कर रहे हो यार, ऐसा क्यों कर रहे हो? आप मेरा सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो आप मुझसे जलते हो, और वो मेरा सपोर्ट करती है क्योंकि वो मुझसे खुश है। आप मेरी मिमिक्री करो ना तो उनको बुरा लग रहा है, और इसी वजह से वो मेरे सपोर्ट में वीडियो बनाते हैं। और मुझे पता है कि आज मैं वीडियो बना रही हूँ ना, वो लोग देखेंगे और इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे, मुझे पता है। थंबनेल मिल जाएगा और टाइटल मिल जाएगा मेरे वीडियो से। जो मैं वीडियो बना रही हूँ ना उन्हें टाइटल भी मिल जाएगा, सब कुछ मिल, थंबनेल मिल जाएगा। ऐसी वीडियो बनाएंगे, पब्लिक के सामने वीडियो बना के मिमिक्री की पेश करेंगी कि आज भाभी ने मुझे ऐसा कहा, बम में फोड़ेंगे। प्रणाम।
ही नहीं यार। लेकिन क्या करें, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उन लोगों ने हमसे कंप्लेन किया कि भाभी आप वीडियो बनाइए। तो लो मेरा बेटा भी उड़ गया है। ओके, थोड़ा सा बात कर लें दो। हाँ ठीक है। बच्चों को संभालना ना बहुत मुश्किल काम होता है मैडम जी। आप लोग इस वीडियो किसकी भी मिमिक्री बना दो, यूपी ब्लॉगर भाभी अपने बच्चों का ख्याल कैसे रखती हैं आज आप लोग इंतजार करते रहोगे। चलो मेरी झोली में कोई टल गिरने वाला है, मेरी झोली में। क्योंकि भाभी ने वीडियो बनाया ना, जैसे आम का पेड़ देखा ना, आम का पेड़ तो देखे ही होंगे। तो जब पक्के आम लग के रहते ना, तो बहुत सारे बच्चे आते हैं पेड़ के नीचे ऐसे करके, हाँ मेरे हाथ में गिर जाए। तो वही हाल है, आ जाने वाला है वही हाल। जब मेरा वीडियो देखेंगे ना तो खलबली मचेगी, अरे मेरी झोली में गिर गया, चलो मुझे टाइटल मिल गया। अब मैं टाइटल डाल देती हूँ, इससे व्यूज अच्छे आ जाएंगे, अच्छे खासे आ जाएंगे, मुझे सब्सक्राइबर भी मिल जाएगा क्या यार, हद है। मेरे मम्मी पापा ना मेरे ऊपर गर्व करते हैं कि मेरी लड़की गांव की होकर मेरा नाम रोशन कर दिया, यूट्यूब पे आके दुनिया पहचानने लगी भाभी जी के नाम से। पहले सविता भाभी थी, अब भाभी जी हैं, तो उन्हें शर्म नहीं आती है। मैं आपके माँ बाप को कुछ नहीं बोलूंगी, क्योंकि वो लोग अपने बच्चे को अच्छा ही संस्कार दिए। एक तो बड़े होने के बाद बिगड़ गए सब। बच्चे थे तो अच्छे थे, और बड़े होने के बाद एक दूसरे का मजाक बनाना शुरू कर दिया। ये आपके संस्कार नहीं है जो आपके माँ बाप ने आपको दिया था, ये आपका संस्कार चला गया। बड़े होने के बाद जैसी संगत होती है ना वैसी, अब देखिए आप लोग की संगत है, आप लोग ने भाभी जी की संगत की थी, देखो संगत स्वभाव लोग पानी में तैरे, ऐसा कहते हैं। तो चलो ये हमारा रो रहे हैं छोटे बाबू हमारे। तो हम आपसे कल मिलेंगे अगले वीडियो में, और तब तक के लिए भाभी आप लोग से कहती है बाय, खुश रहो, सलामत रहो, मुस्कुराती रहो। अगर आपको मेरी बातें बुरी लगी हो तो भाभी आप लोगों से माफी चाहती, लेकिन हाँ यार मिमिक्री करना बंद कर दो, खुद के पल पे चलो, ठीक है। मिमिक्री जिससे किसी को हर्ट ना हो, कि आप लोग खुद मिमिक्री करके मजाक बन रहे हैं, ठीक है। तो अपना ध्यान रखना इस कोरोना के टाइम, और बच्चों का भी और अपने परिवार का भी। मॉल चले जाना बिना मास्क लगाए हुए, ठीक है। चलो भाभी आपसे बोलती है बाय बाय। Oh hi, it's me again. I missed you. तो वेलकम बैक टू डीवा मंत्रा। आपने सुना कि भाभी जी ने क्या बोला, तो इसी बात का हम आज जवाब देने वाले हैं। भाभी जी जो हैं उनको काफ़ी सब्सक्राइबर्स ने कंप्लेंट किया है कि कोई आप वीडियो बना के जवाब दीजिए, अपने जो आपके ऊपर मिमिक्री बना रहे हैं तो उनको आप जवाब दीजिए। तो भाभी जी का तड़कता भड़कता जवाब आया है। बट एज आई सेड, भाभी जी इतनी क्यूट है कि भाभी जी गुस्सा भी नहीं कर पाती हैं, उनकी बातें बड़ी प्यारी लगती हैं, बट उनको कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हैं और वो बड़ा ही चालाकी से अपनी मासूमियत का गलत फ़ायदा उठा जाती हैं। तो चलिए भाभी जी को जवाब देती जाऊंगी। तो भाभी जी को प्रॉब्लम है कि मिमिक्री क्यों बन रही है। पहली बात तो ये मैं बोलूँगी कि मिमिक्री करना किसी की कोई बहुत ही बुरी बात नहीं है भाभी जी। अगर मिमिक्री हमेशा दूसरे की जाती है, जैसे आप अपने वीडियो में बोलती हैं कि मिमिक्री खुद की करके दिखाओ तो हम जाने, तो खुद की मिमिक्री कोई नहीं करता। मिमिक्री मतलब होता है किसी को कॉपी करके उसको फनी बना के दुनिया के सामने पेश करना। ओके, तो दुनिया के सामने हम खुद को क्यों पेश करेंगे, हम तो है ही है ना, हम लोग तो मिमिक्री करने वाले ही हैं, तो हम अपनी मिमिक्री क्यों करेंगे भाभी जी। कोई अपनी खुद की मिमिक्री नहीं कर सकता है, समझिए इस बात को। तो जो आपने पहला चैलेंज दिया है कि आप खुद की मिमिक्री, ये है मिमिक्री, वो मिमिक्री, दैट इज रबिश। मतलब आई रबिश इट आउट। कोई खुद की मिमिक्री कभी भी नहीं कर सकता है, ठीक है। और मिमिक्री करना, अगर आपको कोई गाली नहीं दे रहा है, आपकी कुछ गलतियां आपको बता रहा है, तो दैट इज नॉट बैड। यू कैन टेक इट एज अ फीडबैक एंड इम्प्रूव। यू कैन ऑलवेज इम्प्रूव भाभी जी। दिनों से कह रही है कि हम इग्नोर कर रहे थे, और जब ये कहती है ना जाने दो यार, वो बड़ा क्यूट लगता है बाय द वे। सो इन्होंने काफ़ी इग्नोर किया, लेकिन इनके सब्सक्राइबर जो है ना वो 3-5 तो करते रहते सब्सक्राइबर्स, चे इधर की उधर। अरे
तुम लोग नहीं हंसना, सब्सक्राइबर भाभी जी के सब्सक्राइबर से बात कर रही हूँ, नहीं हंसना तो मत देखो ना मिमिक्री वालों का वीडियो, भाभी जी का देखो। हर चीज में दुश्मनी क्यों, दुश्मनी के बीच क्यों बोते हो जाके? बेचारी चुपचाप अपना काम कर रही थी, तुमने इनको टेंशन दे दिया। अब भाभी जी आज शब्द तो बोलेंगी नहीं हम लोगों को, है ना? तो आप लोगों का ये जो ट्रिक था काम नहीं किया। ले गई भाभी जी अपनी मासूमियत के साथ। भाभी जी हम आपको कहते हैं आप क्यूट हो, मासूम हो, लेकिन आप तो बड़ी खिलाड़ी निकली यार। इन्होंने क्या बोला अपने वीडियो में कि इनको लोग कहते हैं गंवार हो, शक्ल सूरत नहीं है, बदसूरत हो, मुंह देख के उल्टी आती है। भाभी जी एक वीडियो बता दो ऐसा, एक वीडियो जिसमें आपने ये सारी चीजें सुनी हो। बिकॉज आई डोंट थिंक सो कि आपको कभी किसी ने ये बोला है कि आप बदसूरत हैं, आपकी शक्ल देख के उल्टी आती है। किसने बोला आप मुझे बताइए, मैं उसे रोस्ट कर दूंगी, क्योंकि आप मेरी पर्सनल फेवरेट हो। आई विल रोस्ट दैट पर्सन, ट्रस्ट मी। आपको किसी ने नहीं बोला है आज तक, तो भाभी जी क्यों मासूमियत का गलत फायदा उठा के अपने सब्सक्राइबर्स के ऊपर इमोशनल अत्याचार करते हो, ये बोल के कि आप बदसूरत हो, ऐसा बोला गया है आपको, आप गंवार हो। तो गंवार कोई गाली नहीं होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो गांव के लोग होते हैं उन्हें गंवार कहते हैं, लेकिन आप लोग इसको क्यों गाली की तरह लेते हो हमें नहीं पता है। और जो शहर के लोग होते हैं ना, शहरी लोग बोलते हैं, तो वो हम लोग तो कभी गाली की तरह नहीं लेते। तो आप लोग क्यों करते हो ऐसा, वो बताओ पहले तो। समझ रहे हो भाभी जी, आपसे बात कर रही हूँ, आप बड़ी क्यूट लगती हैं मुझे, लेकिन आपको किसी ने गंवार बोला तो वो कोई गाली नहीं होती है। जो गांव के लोग होते हैं वो गंवार नहीं होते, सॉरी, जो गांव के लोग होते हैं उन्हें ये टर्म दिया गया है, और जो शहर के लोग होते हैं ना, शहरी बोला जाता है। और आपको ऐसा क्यों लगता है कि हम लोगों ने कभी गाँव का मुंह नहीं देखा? मेरे पिताजी उसी गांव के थे जिस गांव के आप या आपकी दीदी में से एक जन है। तो ये चीज़ मैं आज बोल रही हूँ, आज के बाद शायद कभी दोबारा ना बोलूँ, ठीक है? तो उस हिसाब से तो गांव के गंवार हम भी हुए। तो आप क्यों हमारे ऊपर शहरी होने का ठप्पा लगा रहे हो? मत लगाओ, है ना? चलिए और देखते हैं भाभी जी ने और क्या बोला। वो गांव की हैं तो क्या वो गांव से अलग हो जाएं? वो अपना संस्कार नहीं भूल सकती। तो भाभी जी आपके पास क्या सबूत है कि हम लोग अपना संस्कार भूल गए हैं? हम लोग भी गांव के लोग हैं। और आपके पास ये बोलने का, आपको बार बार ये बोलते हुए मैंने सुना है कि गांव के लोगों में संस्कार होते हैं, गांव के लोगों में संस्कार होते हैं। ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है, आपके दिमाग का सबसे बड़ा कीड़ा है जिसे आपको निकाल के मारना होगा। जी हाँ, ये आपके दिमाग का कीड़ा है जिसे आपको निकाल के मारना होगा कि शहर के लोगों में संस्कार नहीं होते, शायद आपसे कहीं ज्यादा होते हैं। इट डिपेंड्स कि आप क्या करना चाहते हैं लाइफ में। जैसे आप यूट्यूबर बनना चाहती हैं, लेकिन आपने उसके लिए कोई खास मेहनत नहीं की भाभी जी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। आप हैं नेपोटिज्म की सबसे बड़ी प्रोडक्ट यूट्यूब के ऊपर, एक आप और एक हैं विलेज ब्लॉगर फिरौती। तो ये जो दो यूट्यूबर हैं, ये नेपोटिज्म के सबसे बड़े एग्जाम्पल है यूट्यूब पे। ये दोनों ही लोगों को बोलते हुए नजर आते हैं कि अपने बल पे आगे बढ़ के दिखाओ। तो दोनों मैडम से मेरा सवाल ये है कि आप लोगों ने कब अपने बल से आगे बढ़ के दिखाया है? और हमारी भाभी जी, इन्होंने तो जो जवाब दिया है उसमें इन्होंने साफ साफ बोला है अपने बल पे व्यूज लाओ। तो हमारे जितने व्यूज आ रहे हैं भाभी जी अपने ही बल पे आ रहे हैं, आपके बल पे बिल्कुल नहीं आ रहे हैं। लोग हमारा टैलेंट देखने और हंसने मुस्कुराने आते हैं, ना कि आपकी बकवास सुनने। भाभी जी ने बोला कि भाभी जी का वीडियो बड़े ध्यान से लोग देखते हैं। अभी कोविड चल रहा है, राइट? तो बहुत सारे सब्सक्राइबर्स होंगे जिनके बच्चे हैं, जिनके स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं। उसमें बहुत सारे माँ बाप को साथ में बैठना पड़ता है, क्योंकि बच्चा चंचल होता है, राइट? अगर वो साथ में नहीं बैठेंगे तो बच्चा पढ़ाई नहीं करेगा। लेकिन भाभी जी ने अपनी अलग ही क्लासेस खोल रखी हैं भाई। भाभी जी कहती हैं हमारा तो चैनल बड़े ध्यान से देखते हैं। आप भाभी क्या कर रही हैं? अरे भाभी जी आपको गलतफहमी है। आपसे पता है, आपसे बड़े बड़े प्रोफेशनल्स चैनल खोल के बैठे हैं। कभी अनुराग कश्यप का मेकअप चैनल देख लेना, अपनी दीदू का फेकअप भूल जाओगी, क्योंकि वो मेकअप करता है, दीदू फेकअप करती है। फेकअप करना मतलब वो भी तो कॉपी कर रही है ना, फलाने का लुक, ढिमकाने का लुक, वो भी एक तरह की कॉपी तो हुई ना भाभी जी। पूरा चैनल चल रहा है उसी चीज के ऊपर, और आप कहते हो आपका खुद का कंटेंट है, आप मेहनत करते हो। और जो फेकअप होता है, क्या वो इतना इंपॉर्टेंट होता है कि उसके बिना इंसान रह नहीं सकता? मैंने कोई मेकअप नहीं किया, बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज आई डोंट थिंक कि ये कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। बिना मेकअप किए मैं जी नहीं सकती, या मैं बैठ के रोज अपने मुंह पे 10 लेयर पाउडर, लिपस्टिक और हाइलाइटर, ब्लशर, ये वो सब लगाऊं। तो आपका चैलेंज भी रबिश आउट करती हूँ, बिल्कुल नहीं करूंगी, ना मैं करूंगी, ना कोई भी और मिमिक्री वाला करेगा। लेकिन हम मिमिक्री आपकी बनाना चालू रखेंगे। समझ में आया आपको? रही बात कि तुम लोग मेकअप लगाते हो, तुम लोग अपने चेहरे पे लगाते हो, ऑब्वियसली
हर कोई मेकअप अपने ही चेहरे पे लगाता है। जिन दीदू की आप इतनी साइड ले रही हैं वो भी अपना ही चेहरे पे लीपा पोती करती हैं, किसी सब्सक्राइबर के चेहरे पे लीपा पोती वो भी नहीं करती हैं। और ओरिजिनल कंटेंट तो उनका भी नहीं है, इसका लुक, उसका लुक, फलान का लुक, ढमकान का लुक। अरे भाभी जी आपको पता है जो असली मेकअप आर्टिस्ट होते हैं ना, वो अपना खुद का लुक क्रिएट करते हैं, वो एक्सपेरिमेंट करते हैं मेकअप के साथ, वो अलग अलग तरह के आई मेकअप करते हैं, अलग अलग तरह का मेकअप करते हैं। ये नहीं कि कहीं सीरियल वाली को देखा सास बहू और साजिश वाली किसी हीरोइन का मेकअप उठाया, किसी वैम्प का मेकअप उठाया, बल्ले उठा के लुक क्रिएट कर दिया, इधर उसकी फोटो चिपकाई, इधर अपने लुक की फोटो चिपकाई। वो होती है कॉपी, वो तो प्योर कॉपी करती है आपकी दीदी। फिर भाभी जी गलत बात ना बोला करो यार, यही बात अच्छी नहीं लगती। वैसे तो आप बड़े मासूम हो, लेकिन अपनी मासूमियत के मास्क के आगे, मतलब मास्क लगा के आप लोगों की कितने अच्छे से मारते हो। अच्छी बात नहीं है भाभी जी, अच्छी बात नहीं है। और दूसरी बात आप जो कहती हैं घड़ी घड़ी, ये जो आप कहना शुरू कर दिए ना कि गांव के लोगों में संस्कार, गांव के लोगों में संस्कार, तो गांव से ज़्यादा संस्कार शहर के लोगों में होते हैं। मैं खुद भी गांव की हूँ, लेकिन अब मैं शहर में रहती हूँ। मैंने अपने को इस लायक बनाया है कि आप लोग आज तक मतलब समझ नहीं पाए कि मेरे पिताजी भी गाँव के ही थे। तो डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितनी इच्छा है आगे बढ़ने की। जलते हो ना भाभी जी, शहर वालों से जलते हो ना भाभी जी? ऐसा नहीं करने का भाभी जी, ऐसा नहीं करने का। हम भी गाँव गए हैं लेकिन हम कभी नहीं जले शहर वालों से। चलिए देखते हो और क्या बोला। भाभी जी ने पूछा क्या है, हम मजाक लगते हैं? मजाक तो आप हो, मिमिक्री करके अपना मजाक आप बना रहे हो। भाभी जी मिमिक्री करना इज नॉट अ जोक। आपने भी की थी ना, आपने भी की थी ना मिमिक्री। इनकी मिमिक्री देखना गाइस, इनके संस्कार उसमें साफ नजर आएंगे। भाभी जी थोड़ा उल्लू बनाती हैं क्योंकि उनका मासूम चेहरा है और मासूमियत है उनके अंदर, लेकिन भाभी जी बड़ी शातिर भी हैं एट द सेम टाइम। यहाँ पे एक टाइटल लगा रही हूँ, भाभी जी ने मिमिक्री की थी, अपनी सास की दबा के बेइज्जती की थी, दबा के। ये वीडियो अब करने से पहले वो वीडियो में डाउनलोड कर लूंगी, क्योंकि भाभी जी इस वीडियो के बाद शायद वो डिलीट कर दें। तो इनका इतना गंदा टाइटल था सास को लेके अपनी कि मैं क्या ही बोलूँ आपको। मतलब भाभी जी हम लोग शहर के होके भी ये हरकत नहीं करते, है ना। इन्होंने अपनी सास के लिए लिखा था कि गांव में भी परेशान करती थी, जहाँ शहर में भी आ गई मुझे परेशान करती। तो भाभी जी आप क्या शो ऑफ करोगी वो आप शहर में हो? नहीं ना, आप भोले भाले हो, इसलिए मैं बहुत सॉफ्टली आपको समझा रही हूँ कि आप जो बोलते हो ना, आप आगे पीछे बहुत सोच समझ के बोला करो कि आपने क्या क्या किया हुआ है, क्योंकि आप खुद तो नेपोटिज्म का प्रोडक्ट हो। आप खुद अपने नाम से कहीं या कतई आगे नहीं बढ़े हो। आपसे पहले अगर कोई भाभी फेमस थी तो वो थी सरिता भाभी। सरिता भाभी को पीछे छोड़ते हुए आप निकल गई हो, यूट्यूब की दुनिया की भाभी बन गई हो, जगत भाभी बन गई हो। आधे से ज़्यादा लोगों को आपका नाम भी नहीं पता है, वो लोग आपको भाभी जी के नाम से पहचानते हैं। भाभी जी आप किसकी हैं? आप भाभी जी हैं घिया दीदी की। तो आपकी घिया दीदी क्या करती हैं? घिया दीदी करती हैं नकल के मेकअप लुक क्रिएट करती हैं, इधर से नकल की उधर से। अब मुझे मत बोलना कि आप भी क्रिएट करो, हम नकल वाले मेकअप लुक आज तक क्रिएट नहीं किए हैं और ना ही आगे करेंगे। ये कट कॉपी पेस्ट हम नहीं करते। मिमिक्री में पंच डालने पड़ते हैं, मिमिक्री में गेटअप लेना होता है, मिमिक्री में मेहनत लगती है। और लोगों को हंसाना, भाभी जी सुनो, लोगों को हंसाना सबसे बड़ी बात है। कोविड की सिचुएशन चल रही है, डिप्रेशन चल रहा है, लोगों के बच्चे ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं जिसके चक्कर में माँ बाप को उनके साथ ऑलरेडी बैठना पड़ता है। उसके बाद उन्हें ऐसा मनहूस सा कोई वीडियो देखने में कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है कि उनको उसमें ध्यान लगा के देखना पड़ेगा भाभी जी कौन सा स्टेप करती है। वो लोग देखने आते हैं मिमिक्री, हंसते हैं, खिलखिलाते हैं और चले जाते हैं। तो भाभी जी या आपकी जो अपने बारे में इतनी सारी गलतफहमी है ना, मैं बोलूंगी मत पालो यार भाभी जी, मत पालो। एक बार और देख लेती हूँ कि भाभी जी ने और क्या क्या बोला है। आम गिरेगा भाभी जी आम गिर गया और मैंने कैच कर लिया, और मेरे साथ और भी बहुत सारे लोगों ने कैच किया है। तैयार रहिए आप, क्योंकि हम लोग रुकेंगे नहीं। और जितने आम आपके भाभी जी नाम के पेड़ से टपकते जाएंगे उतने एपिसोड्स बनते जाएंगे मल्टीप्लाई होके। तो वो दिन गए कि आप लोग डराएं और लाल लंगोट वाले बंदरों से आप हम लोग के खिलाफ वीडियो बनवाएं। ये हमारा कंटेंट है। आपके गंवार सब्सक्राइबर्स, यस गंवार, क्योंकि उनको नहीं पता कि मिमिक्री को यूट्यूब ने क्या पूरी दुनिया ने एक सर्टिफाइड कंटेंट माना है।
डेली व्लॉगिंग को किसी ने नहीं माना है। झाड़ू पोछा बर्तन इज नॉट कंटेंट। कहीं पे भी मेंशन्ड नहीं है कि कंटेंट होता है झाड़ू पोछा, घर का खाना, बच्चे संभालना, चद्दर बदलना, शॉपिंग दिखाना इज नॉट कंटेंट एट ऑल। जिन लोग को गलतफहमी हो रही है, गधों, जाओ थोड़ा सा R&D करो। मिमिक्री, पैरोडी, रोस्ट, रिएक्शन, एवरीथिंग इज अ कंटेंट, बट डेली व्लॉगिंग इज नोवेयर मेंशन्ड एज अ कंटेंट। अगर मेंशन किया भी होगा तो गलत मेंशन किया होगा, क्योंकि आपके घर का झाड़ू पोछा कौन देखना चाहता है। और रही बात जो मुझे आगे कहते हैं कि अपना कंटेंट लाओ, तो मैं सोच रही हूँ कि मेरे घर में मेड मैंने लगा ली है, वो वापस आके काम करने लग गई है। एक दिन मैं छोटी सी क्लिप उसकी रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगी, आप लोग देख लेना, वही होगा मेरा कंटेंट जो आप लोग डिजर्व करते हो, राइट। बाकी का मेरा कंटेंट आप लोग मत देखना, क्योंकि वो आप लोगों के लिए नहीं है, वो बुद्धिजीवियों के लिए है। और रही बात भाभी जी की, तो भाभी जी ना, हमें भी आपसे नहीं लड़ना, हमें लड़ना ही नहीं आपसे, और हमें आपकी मिमिक्री बनाते ही रहना है, बनाते ही रहना। हम नहीं रुकेंगे, आप स्ट्राइक हमें नहीं दे पाएंगी, तो इसलिए बात करना बेकार है। ये हमारा कंटेंट है। हमारे चैनल का अबाउट सेक्शन आप पढ़ लीजिए, और उसमें काफ़ी क्लियरली लिखा है कि हमें क्या कर रहे हैं और हम क्यों आए हैं यहाँ पे। और मिमिक्री, पैरोडी, रिएक्शन, रोस्ट इज अ कंटेंट, इट्स अ सर्टिफाइड कंटेंट। झाड़ू पोछा बर्तन वॉज नेवर अ कंटेंट, ना वो आगे कभी कंटेंट होगा, क्योंकि दुनिया में इस सर्च इंजन पे कोई ये नहीं खोजेगा कि आज भाभी जी ने अपने घर में क्या किया, आज भाभी जी की अवधि वाली कॉमेडी देखो ना, कोई भी सर्च नहीं करेगा। यूट्यूब इज अ सर्च इंजन। आप लोग जो क्लिकबेट टाइटल डाल के होशियार बनते हो, आप लोग सबसे बड़े मूर्ख हो। पूरी दुनिया में जो आप हिंदी में टाइटल डालते हो, सर्च में कोई नहीं डालता। आप लोग की ग्रोथ इसलिए बहुत स्लो होती है। तो चलिए, इसके साथ ही मैं आज एंड करती हूँ ये वाला वीडियो, और मैं कुछ नया ट्राई कर रही हूँ। मैंने बिग बॉस देखा है। मैंने बिग बॉस इसलिए देखा है क्योंकि मैंने सुना कि उसमें राधे माँ आ रही हैं। आई एम प्योर एंड पायस, तो राधे माँ के चक्कर में मैंने बिग बॉस देख लिया, और मैं उससे रिलेटेड एक वीडियो बहुत ही जल्दी लेकर आने वाली हूँ। जिन लोगों को मैंने बोला था कि मैं बिग बॉस नहीं देखूंगी, मैंने सोचा क्यों ना बिग बॉस को रिएक्शन दिया जाए यार, क्यों ना बिग बॉस की भी धुलाई की जाए। हम किसी को नहीं छोड़ते, हम बहुत ही पापी मक्कार हैं भाभी जी की नज़र में, और भाभी जी जैसे सबकी नज़र में। तो चलिए, आपसे बहुत ही जल्दी मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ। हो सकता है वो वीडियो आज रात में आ जाए, कल सुबह सुबह आ जाए, सो उसका वेट करिएगा, और ये वीडियो को आप लोग एंजॉय करिए। सो टिल आई मीट यू नेक्स्ट, टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड एंड बाय बाय।